जी सर, क्या मामला दर्ज हुआ है और किसके द्वारा तलाशी, कहाँ का है मामला? कल दिनांक को करीब 4 बजे सेंट्रल जेल अजमेर पर नए कैदी की आमद थी। सदासुख नाम का कैदी था जो पूर्व से एनडीपीएस में सजायाफ्ता था, जिस पैरोल अवधि पूरी करने के पश्चात लौटा था। तो उसकी तलाशी जेल प्रहरियों द्वारा ली गई थी। जेल प्रहरियों ने दौरान तलाशी करीब 15 ग्राम अफीम उनसे बरामद की थी, जिस पर सिविल लाइन्स अजमेर द्वारा प्रकरण दर्ज किया गया। उसका अनुसंधान मेरे सुपुर्द किया गया है, मेरे द्वारा अनुसंधान किया जा रहा है। क्या नाम है कैदी का और कहाँ का रहने वाला है? सदासुख नाम का आरोपी है जो कुचिरा थाना के अंतर्गत निवासरत है। तो किस मामले में सजा काटा? पूर्व में वो एनडीपीएस एक्ट में सजा काट रहा। तो जानकारी कहाँ से लाया था, कुछ उसने वो बताया? अब हम उसको प्रोडक्शन वारंट पे लाएंगे, आगे अनुसंधान करेंगे जब आगे की जानकारी मिलेगी। हाँ, आज स्मार्ट सिटी को अजमेर में देखते हुए आज चौपाटी का ये हाल हो रहा है। हम यहाँ कई बार घूमने आते हैं, देखते हैं, फिर भी यही हालत रहती है इसकी। देखते देखते आप देखिए एक चौपाटी का ये नज़ारा जहाँ टूटा हुआ है। हम काफ़ी दिनों से परेशान हैं, कई हादसा हो सकता है। हम बच्चे वगैरह भी आते हैं, कई बार ये होता है कि कोई दाना भी डालने आ रहा है, अगर कोई बच्चे से कोई दुर्घटना घड़ी है तो इसमें प्रशासन भी ध्यान नहीं दे रहा है। प्रशासन को देखते हुए हम कहते हैं कि स्मार्ट सिटी की योजना चलते वक्त ये हमारा कार्रवाई नहीं हो पा रही। जो भी ये टूटा फूटा है इसका कोई निर्माण नहीं हो पा रहा। क्या मान रहे हैं अजमेर स्मार्ट सिटी के उसमें? नहीं, अजमेर देखा जाए तो स्मार्ट सिटी की योजना के चल रहा है, तो अजमेर सिटी और स्मार्ट सिटी बनना मुश्किल है। अभी तक काफ़ी दिनों से ये लग रहा है कि प्रशासन कोई ध्यान नहीं दे रहा इधर उधर कहीं भी। ये हालत देखिए आप, पूरी चौपाटी पूरी ख़राब हो रखी है। ठीक है, नाम बताओ। नाम किशन गिरी। पर्यटन की दृष्टि से स्मार्ट सिटी अजमेर का बहुत एक महत्वपूर्ण स्थान है और ये चौपाटी बहुत काफ़ी वर्षों पहले यहाँ पर बनाई गई थी। और साथ ही साथ जो है यहाँ पर हज़ारों शहरी तो आते ही हैं, बुज़ुर्ग भी आते हैं, बच्चे भी आते हैं यहाँ पर सैर सपाटे के लिए। अजमेर में अब आप देखें तो दरगाह भी है, पुष्कर भी है, हज़ारों पर्यटक यहाँ पर आते हैं घूमने के लिए, यहाँ की जो है इस नज़ारे को निहारने के लिए आते हैं, चौपाटी को देखने के लिए आते हैं। लेकिन जब यहाँ वो आते हैं और यहाँ का नज़ारा देखते हैं तो काफ़ी उन्हें निराशा होती है। अब ये जो रेलिंग यहाँ पर टूटी हुई है, ये ना सिर्फ एक टूटी हुई रेलिंग है बल्कि एक हादसों को भी दावत दे रही है। छोटे बच्चे यहाँ पर आते हैं, बैठने की यहाँ व्यवस्था जो थी वो बदहाल है, बिल्कुल खिलौने जो थे बच्चों के लिए आज यहाँ आप देखें तो वो टूटी हुई और व्यवस्था में पड़े हैं। कुल मिलाकर अव्यवस्थाओं का इतना जंजाल यहाँ पर पड़ा हुआ है। तो सरकार और प्रशासन से मेरी मांग है कि यहाँ पर इन अव्यवस्थाओं को सुधारें और जो ये हादसे को जो ये दावत दे रही है टूटी हुई रेलिंग है, इनको जल्द से जल्द दुरुस्त करवाई जाए ताकि किसी भी हादसे से बचा जा सके। तो बहुत शीघ्र मैं प्रशासन से आपके चैनल के माध्यम से मांग करता हूँ कि यहाँ पर एक बार आकर के आप देखें जिस तरह से अन्य चौपाटी जो लंबी एक चौपाटी यहाँ पर बनाई गई है, अन्य चौपाटी का यहाँ पर विकास किया गया है, अन्य उद्यानों का यहाँ विकास किया गया है। तो इस पुरानी चौपाटी की भी सुध लें और इस बदहाल चौपाटी को जो है थोड़ा ठीक तरीके से निर्माण कराएं पुनः। आशीष शर्मा। ये अजमेर में जो स्मार्ट सिटी के नाम पर अनेकों विकास हो रहे हैं और अगर देखा जाए तो सबसे पहले अजमेर को एक सौगात दी गई थी। आप देखें कि चौपाटी जो सबसे पुरानी जो चौपाटी है जिसके चारों ओर तो लोहे के एंगल के साथ बहुत अच्छी एक व्यवस्थित तरीके से चौपाटी का निर्माण तो कर दिया, परंतु जो पुरानी एक चौपाटी जो उस पर आप देखें तो ये जो बनाए हुए इनके एक आड़ की पानी के उधर कोई व्यक्ति ना जाए या कोई छोटा बच्चा गिर ना जाए, वो पूरी तरह से टूटी हुई पड़ी है। ना इसकी ओर कोई प्रशासन ध्यान दे रहा है, ना नगर निगम, ना नगर सुधार न्यास, ना जिला प्रशासन, ना कलेक्टर, कोई भी इसकी ओर ध्यान देने की तो प्रयास कर नहीं रहा। सिर्फ और सिर्फ अगर अपन देखें तो नए विकास करने की कोशिश कर रहे, पुराने विकास को कोई ध्यान देने की कोशिश नहीं कर रहा। आज होली का ये त्यौहार है, कल धुलंडी जो है लोग खेलेंगे। होली खेलने के बाद हो सकता है कुछ लोग दूसरे किसी शौक या नशे में आए और यहाँ आकर अगर कोई नशे युक्त व्यक्ति आना सागरी झील को देखता देखता अगर अंदर चला गया तो कोई भी हादसा या छोटा बच्चा कोई भी इसमें गिरकर अपनी जान जोखिम में डाल सकता है। तो प्रशासन को इसकी ओर ध्यान देना चाहिए। चूँकि चारों ओर चौपाटी का तो बहुत अच्छे से निर्माण कर दिया, लोहे के एंगल लगा दिए, परंतु ये जो पुरानी जो चौपाटी है इस पर न तो लोहे के, पुरानी जो आप देखें सीमेंट की जो एक जालियाँ लगा रखी है, इन जालियों में अव्यवस्थित इतने लंबे अरसे से न तो इनका कोई दुरुस्त करने का प्रयास किया और आज ये टूटी फूटी पड़ी है। तो कहीं ना कहीं प्रशासन को इसकी ओर ध्यान देना चाहिए ताकि किसी व्यक्ति की जान जोखिम में ना जा सके। राजीव होली पर सभी अजमेर वासियों को पुलिस डिपार्टमेंट की तरफ से, अजमेर पुलिस की तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। आपकी होली बहुत बहुत शुभ हो, मंगलमय हो, इसी की हम कामना करते हैं। रंगों के पवित्र पर्व होली पर सभी प्रदेशवासियों को
मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं हैं। ये पवित्र त्यौहार आपके जीवन में खुशियों के रंग भरे, प्रदेश समृद्ध बने, आप समृद्ध बने, स्वस्थ रहें। और जो कोरोना का वायरस चल रहा है, इससे भयभीत होने की तो ज़रूरत नहीं है, लेकिन सावधानी रखने की ज़रूरत है। बराबर हाथ धोएं और जिस तरह अगर ऐसे कोई सिम्टम्स नज़र आए जिनसे लगता हो कि आपकी तबीयत में कई मांसपेशियों में जकड़ रहना है, सूखी खांसी है, बुखार है, तो तत्काल चिकित्सक से परामर्श लें। ये जो त्यौहार है इसमें केमिकल युक्त जो रंग हैं उनसे बचने की कोशिश करें। चाइनीज़ जो प्रोडक्ट्स हैं उनसे होली खेलने से बचने की कोशिश करें। और हमारा जो प्राकृतिक गुलाल है या रंग है उनसे होली खेलें। भीड़ भाड़ वाले इलाके में नहीं जाएं, सावधानी पूर्वक होली खेलें ताकि कोरोना का जो वायरस है उसके प्रकोप से हम लोग अपने आप को बचा सकें। वैसे राजस्थान में स्थिति नियंत्रण में है। जिस तरह से चिकित्सा और स्वास्थ्य विभाग के आला अधिकारियों से लेके और नीचे तक के तमाम लोग, चाहे डॉक्टर्स हैं, नर्सिंग स्टाफ है, उन्होंने जिस मुस्तैदी के साथ पूरे प्रदेश में कोरोना वायरस को नियंत्रित करने का काम किया है, ये विभाग के लिए बहुत फख्र की बात है। और मैं उन्हें भी होली की मुबारकबाद देता हूँ। उनसे ये अपील भी करता हूँ कि होली की इस पवित्र दिन पर भी, हालांकि त्यौहार है ये, उस दिन भी वो अपने चिकित्सीय दायित्वों का निर्वहन करेंगे और प्रदेश की जनता को स्वस्थ रखने के काम में लगे रहेंगे। राजस्थान को जो निरोगी बनाने का संकल्प हमारे आदरणीय मुख्यमंत्री जी अशोक गहलोत साहब ने लिया है, हम सब मिलके राजस्थान को आने वाले समय में निरोगी बनाएंगे ताकि राजस्थान तेजी से आगे बढ़े, राजस्थान समृद्ध बने। किस तरह से तैयारी? देखिए, सभी लोग अपनी अपनी होली मनाएंगे। पुलिस में भी हम कम से कम आपस में मिलेंगे, स्नेह मिलन होगा हमारे यहाँ पर। बहुत ज़्यादा पानी और रंगों की बात नहीं है, क्योंकि पानी को लेकर के पहले ही बहुत ये लगातार अपेक्षा की जाती रही है सभी से कि पानी का यूज़ संभल करके करें। होली में पानी का बहुत ज़्यादा मिसयूज़ करना अच्छा नहीं माना जाता। उस क्रम में हम पानी वाली होली तो नहीं खेलने के लिए बढ़ावा दे रहे, लेकिन निश्चित रूप से अधिकारी कर्मचारी आपस में स्नेह मिलन जरूर करेंगे। देखिए, होली के लिए आज और कल के लिए माकूल व्यवस्था लगाई गई है। हमने अपना डिप्लॉयमेंट आदेश जो है पहले ही निकाल दिया। हर जगह पर जहाँ पर होली काफ़ी बड़े पैमाने पर मनाई जाती है वहाँ एक्स्ट्रा जाब्ता लगाया जा रहा है ताकि कहीं पर भी कोई सुरक्षा व्यवस्था में कमियाँ नहीं रहे। सर, पुष्कर में कपड़ा फाड़ जो होली है, देखिए, कपड़ा फाड़ होली पिछले साल ही बंद करा दी गई थी। कपड़ा फाड़ होली जो है वो वैधानिक नहीं है। ऐसी कोई भी होली जिसमें कि लोगों के कपड़े फाड़ने की बात की जाती है उसको अलाउ नहीं किया जाएगा। सर, डीजे भी डीजे जो बजता है? देखिए, डीजे में जो गाड़ियों पर मॉडिफाई करके बनाए गए हैं डीजे वो इलीगल हैं। बाकी व्यक्ति ढोल बजाए, बैंड ले जाए, बैंड बजाए, कोई दिक्कत नहीं है। स्पीकर भी लगा के बजा सकता है व्यक्ति, लेकिन जो गाड़ियों पर गाड़ी को मॉडिफाई करके बनाया गया डीजे है वो इलीगल है। एमवी एक्ट में बाकायदा प्रावधान है कि कोई भी अपनी गाड़ी को इस तरह से मॉडिफाई नहीं कर सकता है। और जो उसमें आवाज़ होती है वो आप सबने महसूस किया होगा, बहुत दूर तक जाती है और वो लोगों को बहुत ज़्यादा परेशान करती है। उस तरह के जो वाहन हैं, डीजे वाले वाहन, वो इलीगल हैं, उन्हें हम नहीं चलने देंगे। होली को लेकर कोई सुरक्षा जाब्ता अलग से तैनात है? हाँ, जैसा मैंने आपको बताया, जहाँ जहाँ पर ज़्यादा बड़े पैमाने पर होली होती है वहाँ पर हमने अलग से जाब्ता लगाया है, अलग से डिप्लॉयमेंट किया है, आदमी भेजे हैं ताकि वहाँ पर ज़्यादा व्यवस्था स्ट्रॉन्ग की जा सके। सबसे पहले तो मैं सभी देशवासियों को होली की बधाई देना चाहता हूँ। और दूसरा, होली का त्यौहार एक आपस में मिलने का त्यौहार होता है। इस दिन दुश्मन भी एक दूसरे के गले मिल जाते हैं। होली के दिन होली का दहन किया जाता है। होली का दहन के साथ साथ इसमें अच्छाई पे बुराई की जीत भी इसको माना गया है। इस दिन कई रोगों से मुक्ति मिलती है, प्रदूषण से भी मुक्ति मिलती है। और होली के त्यौहार के दिन हम सुबह लकड़ियाँ इकट्ठी करते हैं, भारे इकट्ठे करते हैं, कई तरह की पूजन सामग्रियाँ इकट्ठी करते हैं। साय 6 बजे से 9 बजे तक का आज का मुहूर्त है होली का। उस समय हम 8 बजे तकरीबन इसको अग्नि प्रज्वलित कराएंगे और अग्नि होली का दहन साय को रखा गया। कल खेली जाएगी, माहौल लगा पड़ा है मार्केट? हाँ, क्या कल होली खेली जाएगी, किस तरीके का माहौल है मार्केट? देखिए, माहौल बहुत उत्साह भरा माहौल है और हर जगह, जिस जगह आप जाएं, चाहे बाज़ार हो चाहे रोड हो,
हर जगह खरीदारी ही नज़र आ रही है। हम खुद यहाँ खरीदारी करने आए हैं और लोग बहुत खुश हैं होली को देखते हुए। देखिए, भारतवर्ष में तरह तरह के त्यौहार मनाए जाते हैं। इसी उपलक्ष्य में आज होली के अवसर पर 2 दिन का जो त्यौहार है, आज होली का दहन किया जाएगा। उस संबंध में सुबह सुबह लकड़ियाँ, भारे, कंडे वगैरह इकट्ठे करके उनको एक जगह एकत्रित किया जा रहा है और शाम को जो मुहूर्त है तय पंडितों के अनुसार शाम को 5:45 से लेकर 8 या 9 बजे तक उस समय होलिका का दहन किया जाएगा। और इसी क्रम में कल सुबह होली खेली जाएगी, जिसके अवसर पर एक दूसरे के हम रंग लगाएंगे, कलर्स लगाएंगे, गुलाल लगाएंगे। मार्केट में उसी को देखते हुए वातावरण बहुत अच्छा है और सभी से अनुरोध है कि होली के अवसर पर जो सांप्रदायिक भावना है हमारी, उसके तहत खेली जाए और आपस में प्रेम प्यार बना रहे। संजय दादी, हम आज होली का दहन करेंगे शाम के टाइम और है ना उस समय ना पहले चारों तरफ कच्चे छूत से ना पूरी परिक्रमा करेंगे, फिर ना लाल कलर से करेंगे, फिर लच्छा बांधेंगे पूरी होली के, फिर सफ़ेद बरबुल्ले चढ़ाएंगे, सफ़ेद सरसों, लाल सरसों और नारियल वहाँ पर चढ़ाएंगे और ना धूप करेंगे। उसके बाद प्रहलाद जी को बचाने के लिए उनको निकालेंगे और बुराई पर अच्छाई की जीत हो, इसके लिए मंगल गीत गाएंगे। प्रहलाद को बचाने के बाद क्या पूजा करते हैं? उसको ठंडा करते हैं। हाँ, जल चढ़ा के ठंडा करते हैं और फिर ना भोग लगाते हैं। आपका नाम? मेरा नाम राधा रानी। हाँ हाँ जी, कहाँ से? अजमेर शास्त्री नगर।